परमपूज्य लक्ष्मण चैतनजी बापू यांच्या छप्पनव्या निमित्त आमचे गुरुदेव सेवा आश्रमचे श्रद्धेय श्यामचतनजी महाराज यांच्या संकल्पनेतून रक्तदान शिबिराचं आयोजन आज मीरा हॉस्पिटलच्या या पाडण्यामध्ये आपण आहे बापूंचं जे स्वप्न होतं की माझा समाज हा स्वभिम समाज झाला पाहिजे माझ्या समाजातील प्रत्येक जनतेने प्रत्येक व्यक्तीने हे संस्कारिक मार्ग अवलंबला पाहिजे या अनुषंगाने आपण समाजाची देशाची सेवा करण्याच्या संदर्भामध्ये रक्तदानाच्या स्वरूपात आपण ते दान केलं कारण ह्याच युगातील आज तुम्ही बघ बघितलं असेल की अनेक लोकं सेल थॅरेसिमिया असतील ॲनिमियाच्या आजाराने त्रस्त आहेत त्यांच्यासाठी एक जीवनदान देण्याचं काम रक्तदानाच्या माध्यमातून होत असतं म्हणून आज बापूंच्या अवतरणानिमित्त दिनानिमित्त श्याम महाराजांच्या श्रेयास्तुत उपक्रमाच्या माध्यमातून आम्ही सर्व भावी भक्त आज रक्तदान शिबिराला उपस्थित हो। आहोत आणि सगळ्यात महत्त्वाची गोष्ट आहे की आध्यात्मिक आणि सामाजिक या दोन्ही कर्तव्यावर आमचे श्याम महाराज त्या ठिकाणी मार्गदर्शन करत आहेत आणि त्यांच्याच आशीर्वादाने आणि त्यांच्याच आदर्शाने आमचे युवा सर्व समाज बांधव सर्व भाविक भक्त चेतन साधक परिवार हा त्या ठिकाणी मार्गदर्शन करतो कृष्णा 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 हरे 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 राम हरे राम राम

प्रद्य संत श्री लक्ष्मण जैतन्यजी बापू यांच्या वाढदिवसाच्या निमित्तानं परमपूज्य श्याम महाराज यांच्या संकल्पनेतून आज जामनेर येथील मीरा हॉस्पिटल येथे रक्तदान शिबिराचं आयोजन करण्यात आलेलं आहे आणि या माध्यमातून बापूजींची जी, जी, जी विचारधारा आहे सतत समाजसेवा करत राहायची आणि त्याच्यातून ज्या काही समाजाच्या चुकीच्या परंपरा असतील रूढी असतील त्यांना फाटा देऊन बगल देऊन नवीन विचार मग त्याच्यामध्ये व्यसनमुक्ती असेल बाकीचे जे काही समाजामध्ये चुकीच्या पद्धती आहेत त्याच्यामध्ये मांसाहार असेल या सगळ्या गोष्टींना सतत बापूजींनी त्यांच्या प्रवचनांमधून आणि बाकी सत्संगांमधून आपला जो विरोध आहे तो दर्शवलेला आहे आणि ज्या चुकीच्या आहेत त्याच्यावर सततच लक्ष्मण चैतन्यजी बापूजींनी आपल्या सत्संगांमधून प्रबोधन केलेलं आहे आणि तीच परंपरा पूजनीय चैतन्यजी बापू ही पुढे नेत आहेत त्यांच्या चैतन्यजी बापूजींच्या भावी कार्यासाठी आमच्या वतीने हार्दिक शुभेच्छा नमस्कार मी डॉक्टर आशिष कुमार आज परमपूज्य लक्ष्मणजी बापूर चैतन्यजी त्यांचा वाढदिवस आहे त्यानिमित्ताने श्याम मकूजींनी आमच्या मीरावर्टी स्पेशालिटी हॉस्पिटल येथे ब्लड कॅम्पचं आयोजन केलेलं आहे त्यांचे मी खूप खूप धन्यवाद वाटतो माझं आमचं मी आणि आमचे मित्र डॉक्टर सुभाष आम्ही जे हॉस्पिटल चालवतो या हॉस्पिटलला यांनी कॅम्प ब्लड कॅम्प ऑर्गनाईज केला आमचं हॉस्पिटल निवडलं त्याबद्दल आम्ही त्यांचे दोघे आभार मानतो या ब्लड कॅम्पच्या माध्यमातून जास्तीत जास्त ब्लड डोनेट व्हावं आणि जास्तीत जास्त रुग्णांना याचा फायदा व्हावा हीच आमची इच्छा आहे ब्लड याचं किती महत्त्व आहे हे आम्हाला खूप चांगल्या पद्धतीने माहिती आहे त्यांनी हा एक उपयोगी खूप चांगला कार्यक्रम आमच्या हॉस्पिटलमध्ये आयोजित केला त्याबद्दल मी त्यांचे खूप धन्यवाद मानतो आणि त्यांना तुम्ही वाटचालीसाठी आण जय श्री कृष्ण हलो गुरु ब्रह्मा गुरु विष्णु गुरुदेव महीश्वरा गुरु, गुरु साक्षात पर ब्रह्म तस्वीर श्री गुरे नम सर्वप्रथम देशवासियों को अठहत्तरवा स्वतंत्रता दिवस की मैं बहुत सारी बधाई देता हूँ साथ साथ हमारे परम पूज्य गुरुदेव ब्रह्मलिंद संत श्री लक्ष्मण चितने जी बापू इनका आज छप्पनवा जन्मदिवस उपलक्ष्य में रक्तदान शिविर आयोजन किया गया जिसमें रेड प्लस का जो हमारे यहाँ एक बैंक है उनके संयुक्त विद्यमान से और मेरा मल्टी स्पेशलिस्ट हॉस्पिटल के माध्यम से रक्तदान शिविर का ये आयोजन मैं अकेला तो निमित्त बनता हूँ मेरी लेकिन ये मेरी सब जो युवा पीढ़ी है मैं अब का नाम नहीं ले सकता कोई रक्त दे रहे हैं कोई जो सपोर्टर सिस्टम है सपोर्ट सिस्टम बोलते हैं उन सभी को मैं हृदय से धन्यवाद देता हूँ मित्र हो संत कोई एक जात या एक धर्म का नहीं होता है संत समूचे मानव जाति के लिए होता है और पूज्य गुरुदेव जी ने समूचे मानव जाति के विकास के लिए बहुत बड़ा कार्य किया है जिनके लिए हम क्या ऋण चुकाएंगे क्योंकि महापुरुषों का जीवन होता है समाज विकास के लिए समाज की आर्थिक शारीरिक मानसिक और आध्यात्मिक उन्नति कैसे हो उनका जीवन सुंदर स्वच्छ और सकारात्मक कैसा बने उनकी जीवन में से निगेटिविटी कैसे निकले और एक सकारात्मक जीवन जगते हुए देश को स्वतंत्र हुए हमको अठहत्तर साल हो गए लेकिन कहीं ना कहीं हम आज भी किसी न किसी बात के बंधन में बंधे हुए मतलब हम कहीं ना कहीं कही बंधन में जैसे अनेक प्रकार के हमारे जीवन में फैसन है फैशन है बहुत सारी गलत कुप्रथाएं हैं कई बार हम देखते हैं कि बेटियों को गर्भ में मार दिया जाता है या अभी हम कई लोग ऐसे बीमारियों से ग्रस्त है जिसकी हम चिंतन कर, करने के लिए बड़े मजबूर हो जाते हैं अनेक प्रकार की बीमारियां हमारे देश में फैल रही है अपन कुछ समय साल पहले ही अपने कोरोना से बचे और अनेक प्रकार के अभी देखो हर चार दिन में हमको एक कैंसर पेशेंट का कॉल आता है इतना बड़ा कैंसर है ब्लड प्रेशर है शुगर है कहीं ना कहीं बीमारी हमको हर घर में पहुंच रही है तो आज हमें सात्विक भोजन सात्विक जीवन और सकारात्मक कहीं ना कहीं हम एक अध्यात्म के साथ जुड़े दुनिया में आप कितनी भी प्रॉपर्टी कमा लो लेकिन अध्यात्म के बगैर आपके जीवन में शांति नहीं आएगी आपके जीवन में आनंद नहीं आएगा ये बाहरी सुख आपको एक एक मन को समझाने के लिए सुविधा ही दे सकता है लेकिन अध्यात्म के बगैर हमारे जीवन में शांति नहीं आएंगी तो हमारे परम पुजन से लक्ष्मण चैतन्य जी बाबू इनके कृपा आशीर्वाद से आज गुरुदेव शिवाश्रम के माध्यम से रक्तदान शिविर हो वृक्षारोपण हो बड़े बड़े मेडिकल कैंप हो आ, हमारी जितने व्यसन मुक्ति शिविर हो ये अनेक कार्य चलते हैं जिसमें श्री गुरुदेव सेवा आश्रम उसके साथ में हमारी सारी टीम जो मुझे दिन रात मदद करती है मैं उन सभी युवाओं का जो गुरुदेव सेवा आश्रम के सेवा कार्य में मदद कर रहा है उनको आज बापू जी की ओर से बहुत बहुत धन्यवाद दूंगा और उनका जीवन सुखमय हो आनंदमय हो और आज जो ये सब मेरे युवा आज मेरा भी सौभाग्य है कि मैं भी आज रक्तदान शिविर करने वाला हूँ तो मैं भारत के सारे युवाओं को एक विनंती करूँगा कि हम हर छः महीने में एक रक्तदान शिविर हमारा होना चाहिए क्योंकि हम देखते हैं कि हम तो यहाँ सुरक्षित है लेकिन हमारे सैनिक बॉर्डर पर हमारे लिए लड़ रहे हैं उनका कितना ब्लड जाता है कितना रक्त जाता है हम एक्सीडेंट में देख रहे हैं हमारी माताएँ जब गर्भवती होती हुई थी जब उनकी डिलीवरी होती है उनको ब्लडिंग का बड़ा प्रॉब्लम आता है तो हम एक हमने एक दिया है कि जो होते हैं भाग्यवान वो करते हैं रक्तदान और रक्तदान जीवन जीवनदान तो मैं सारे युवाओं को कि हमारे जीवन में व्यसन है वो निकाल के हम लोग एक अच्छी प्रथा चालू करें हम किसी का बुरा ना सोचें हम हर किसी का अच्छा सोचें हम कहते हैं ना कि लगा सको तो बाग लगाओ आग लगाना छोड़ दो अरे भला किसी का करना सको तो बुरा करना छोड़ दो ये अच्छे कार्य हम करते रहे कर्म ने व अधिकारस्ते माफ कदाचन हम जैसा कर्म करेंगे उसका फल हमको आज मिलना है आज नहीं तो कल देर सबेर लेकिन कर्म का फल मिलेगा क्योंकि ये सृष्टि कर्म प्रधान है तो आज मैं सभी देशवासियों को इस देश के स्वतंत्रता अट्ठहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस की बहुत बहुत बधाई देता हूँ और हमारे मैं और एक बात कहना चाहूँगा कि जो बंगाल में बांग्लादेश में सॉरी बांग्लादेश में जो हमारे हिंदुओं के साथ में जो अत्याचार हो रहा है वो कही न कहीं ना कहीं रुकना चाहिए मानव अधिकार उस पर हस्तक्षेप करके हमारे हिंदू बांधव जो सिख बंधव है हमारे बौद्ध बांधव है वह हमारे हिंदू बांधवों की जो उनके साथ में अत्याचार किया जा रहा है बहन बेटियों के साथ में वो रुकना चाहिए नहीं तो एक दिन जब आक्रोश होगा तो फिर रुकना बड़ा मुश्किल होगा इसलिए हम विनंती करते हमारे भारतीय संस्कृति में हिंसा को हमने कभी महत्व नहीं दिया हमारे महापुरुषों ने कहा है अहिंसा परमो धर्म लेकिन उसका यदि अर्थ का अनर्थ यदि समझते होंगे तो ये जो षड्यंत्रकारी है जैसे लव जिया है क्रिश्चन मिस्त्री है अनेक हमारे देश पर अटैक कर रहे हैं हमारे हर एक हिंदू बांधव ने आज जागने की जरूरत है हम सोचते थे कि वो बांग्लादेश में हो रहा है उस समय हम कोरोना के समय भी सोचते थे कि कोरोना प्रदेश में लेकिन कोरोना हमारे दिल्ली पर कब आ गया हमको पता नहीं था इसलिए हर हिंदू बांधव को हमारी संस्कृति बचाने के लिए आज हमें जागने की जरूरत है अधिक न बोलते हुए मैं स्वतंत्रता दिवस की और मेरे परम जो गुरुदेव संत श्री लक्ष्मण चैतन्य जी बापू इनके जन्मदिवस की आप सभी को बहुत बहुत बधाई देता हूँ और सर्वे भगवंत सुखीन सर्वे सन्त निरामया सर्वे भद्राणी पश्यंतु माँ कस्यु माँ गौवे ओम शांति शांति